बुलेटिन में आपका स्वागत है। आप सभी के साथ मैं हूँ श्रुतिका। नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आपके साथ खबरों में मैं हूँ साक्षी मिश्रा और मुंबई के बांद्रा बैंडस्टैंड से देश दुनिया की तमाम खबरें लेकर एक बार फिर से सुबह हाजिर हैं हम आपके सामने। देखिए साक्षी, आज की बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बहुत ही अच्छी खबर के साथ में, लेकिन उससे पहले आपको बता दें फिट इंडिया के सुपर हिट बुलेटिन में देश और दुनिया की बड़ी बड़ी खबरें होंगी और साथ ही साथ एंटरटेनमेंट का डोज भी होगा। तो मनोरंजन, एंटरटेनमेंट, स्पोर्ट्स, हर एक खबर को मॉर्निंग अपडेट के साथ में जानने के लिए हो जाइए तैयार। अगले 1 घंटे देंगे आपका साथ और उसके साथ में फ्रेश एंड फास्ट में भी रहेंगे आपके साथ में मौजूद। तो शुरू करते हैं फिट इंडिया का सुपर हिट बुलेटिन की शुरुआत करेंगे एक बड़ी और अच्छी खबर के साथ में। बीते दिन एनबा अवार्ड्स की सेरेमनी रखी गई थी और टाइम्स नाउ नव भारत का डंका बजता हुआ नजर आया। 22 एनबा अवार्ड्स अपने नाम हासिल किए और आपका पसंदीदा शो फिट इंडिया का सुपर हिट बुलेटिन उसको सिल्वर अवार्ड मिला। तो आपको बता दें कि सिल्वर अवार्ड से फिट इंडिया के सुपर हिट बुलेटिन को नवाजा गया है। तो ऐसे में शुक्रिया हम आप सभी का करते हैं, क्योंकि आप हमारा पूरा साथ देते हैं सुबह 6:50 से ही। और साथ ही साथ आपको बता दें न्यूज की पाठशाला को गोल्ड अवार्ड मिला है। बेस्ट करंट अफेयर्स प्रोग्राम हिंदी का गोल्ड भी मिला है। इसी के साथ में फिट इंडिया के सुपर हिट बुलेटिन को बेस्ट ब्रेकफास्ट शो हिंदी का अवार्ड दिया गया है और साथ में चैनल ऑफ द ईयर फॉर द फैक्ट चेकिंग के लिए भी गोल्ड अवार्ड चैनल को मिला है। आपको बता दें वहीं न्यूज की पाठशाला को और सवाल पब्लिक का को भी गोल्ड अवार्ड मिले, यानी कि डंका बजता हुआ नजर आया है एनबा अवार्ड्स में टाइम्स नाउ ऑफ भारत का। कुल मिलाकर 22 अवार्ड्स टाइम्स नाउ के नाम हुए और इस बीच जो खुशी है वो साफ जाहिर होती है। आप सभी का शुक्रिया इसके लिए। भारत देश का मूड मीटर। अब बात करते हैं एक और बड़ी खबर की, जो कि दिल्ली से आ रही है। आपको बता दें कि आज दिल्ली के रामलीला मैदान में कांग्रेस पार्टी की रैली होने वाली है, जिसके लिए तमाम तैयारियां कर ली गई हैं। आपको बता दें कि राहुल गांधी समेत मल्लिकार्जुन खड़गे और तमाम जो बड़े नेता हैं, दिग्गज है कांग्रेस पार्टी के, इस रैली में शामिल होने वाले हैं। तो आपको बता दें कि एसआईआर के विरोध में साथ ही साथ वोट चोरी और गद्दी छोड़ रैलीज का नाम दिया गया है, यानी कि एसआईआर का मुद्दा उठाते हुए कांग्रेस पार्टी इस पूरी रैली को आज करने वाली है। इसी के साथ में कांग्रेस की रैली में लोकतंत्र की हिफाजत के लिए की जा रही है। प्रमोद तिवारी के द्वारा कहा गया। आपको बता दें कांग्रेस लगातार बीजेपी पर वोट चोरी के आरोप लगा रही है। आज रामलीला मैदान में रैली करके कांग्रेस एसआईआर के खिलाफ में अपने अभियान को तेज करती हुई नजर आएगी। साथ ही मोदी सरकार और चुनाव आयोग की कटघरे में खड़ा करने की कोशिश भी करेगी। राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे के अलावा रैली केसी वेणुगोपाल, जयराम रमेश और सचिन पायलट समेत कांग्रेस पार्टी के कई शीर्ष नेता शामिल होने जा रहे हैं। और इससे पहले अजय राय के द्वारा देखिए कहा गया था कि चुनाव आयोग बीजेपी की कठपुतली बना हुआ है। रैली में राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे आज इसी मुद्दे को उठाते हुए नजर आएंगे। चुनाव आयोग के ऊपर सवाल एक बार फिर से खड़े किए जाएंगे। साथ साथ में एसआईआर का मुद्दा एक बार फिर से उठता हुआ नजर आएगा। इस बीच कांग्रेस के द्वारा जितने भी बयानबाजी की जा रही है, जितने भी बयान दिए जा रहे हैं, उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी ने पलटवार भी किया है। संसद में अमित शाह ने झूठे आरोपों को धोया, ये वीरेंद्र सचदेवा के द्वारा कहा गया। तो देखिए भारतीय जनता पार्टी के अलग अलग लीडर्स ने इस पूरी रैली के ऊपर में पलटवार किया है। शहजाद पूनावाला ने तो ये तो कहा कि ये जो रैली है ये परिवार बचाओ रैली है कांग्रेस पार्टी की। देखिए कांग्रेस की रैली परिवार बचाओ रैली है, एसआईआर बहाना है, परिवार को बचाना है। शहजाद पूनावाला के द्वारा और क्या कुछ खास कहा गया, आपको सुनवाते हैं। ये जो संदेश है ये राहुल जी लगातार ये दे रहे हैं वोट चोरी, और जिस तरीके से ये सरकार चोरी कर रही है चुनाव आयोग से मिलकर, जैसा बिहार में आपने देखा कि आचार संहिता लागू होने के बाद भी वहां पर 10-10 हजार रुपए महिलाओं के अकाउंट में डाले गए। इससे पूरी तरीके साबित होगा कि चुनाव आयोग इनकी कठपुतली बन गया है। जिस तरह से माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने एक एक करके इनके सारे झूठे आरोपों को धोया है, स्पष्टीकरण दिया है और कागजों के साथ दिया है, तारीखों के साथ दिया है, और कैसे चुनाव आयोग का जो सुधार अधिनियम है जिस पर उन्होंने चर्चा करते हुए एक एक बात का जवाब दिया है, और राहुल गांधी को मुंह छुपा के वहां से भागना पड़ा अपने साथियों के साथ, चाहे वो मल्लिकार्जुन खड़गे हों या बाकी लोग हों। तो जो लोग संसद भवन में माननीय गृह मंत्री जी के सिर्फ जवाबों का सामना नहीं कर पाए, तो वो अब जनता के सामने किस मुंह से जा रहे हैं ये उनको खुद सोचना है। ये लोकतंत्र की हिफाजत के लिए है, और मैं दावे से कह सकता हूं कि ये राजनीति के उतार चढ़ाव आते रहते हैं, पर अगर लोकतंत्र कोई बचा सकता है
तो वही बचाएगा जिसने भारत का संविधान बनाया है, कांग्रेस पार्टी, और हम लोकतंत्र बचाएंगे। परिवार को बचाना है क्योंकि चुनाव जिसने हराया है उससे हटाकर इलेक्शन कमीशन पर निशाना है। ये SIR के बारे में, दिस नॉट अबाउट SIR, ये है सेव योर परिवार रैली, ये है संविधान पर वार करने वाली रैली। क्योंकि जब यही SIR 2014 से पहले होता था तो उसको सही SIR माना जाता था। यही SIR कांग्रेस पार्टी महाराष्ट्र में डिमांड करे वो सही SIR है, और ये SIR जब बंगाल में हो, उत्तर प्रदेश में हो, बिहार में हो, तो ये सवाल खड़े करते हैं। आज यूपी बीजेपी के अध्यक्ष का औपचारिक ऐलान हो जाएगा। पंकज चौधरी ही यूपी बीजेपी के अध्यक्ष होने जा रहे हैं। तो बीते दिन उनके द्वारा नामांकन दाखिल किया गया था और आज उन्हें चुना जाएगा। तमाम जो तैयारियां हैं वो औपचारिक तौर पर कर ली गई हैं। तो आपको बता दें कि ये कल ही जब उनकी तरफ से नामांकन दाखिल किया गया तभी तस्वीर साफ हो गई थी। हालांकि आज औपचारिक ऐलान इस बात का किया जाएगा। पंकज चौधरी कुर्मी समुदाय से यहाँ पर आते हैं और बताया जा रहा है कि आज नए अध्यक्ष के नाम का ऐलान होगा। तकरीबन 3:30 बजे 3000 कार्यकर्ताओं की मौजूदगी में ये होगा। इसी के साथ में मुंबई से देशद्रोही यूपी पुलिस के द्वारा चलाया जा रहा है ऑपरेशन टॉर्च इसलिए चलाया जा रहा है ताकि घुसपैठियों की धरपकड़ की जा सके। आपको बता दें कि बदायूं, फर्रुखाबाद और झांसी में तलाशी अभियान जारी है। घर घर जाकर ये तलाशी अभियान किया जा रहा है। तो दस्तावेजों को खंगाला जाता है। जितने भी घुसपैठी हैं, खास करके जो रोहिंग्या हैं, जो बांग्लादेश से आकर अवैध रूप से भारत में शरण लिए हुए हैं, रह रहे हैं, उनके खिलाफ में एक्शन लेने को लेकर ऑपरेशन टॉर्च चलाया जा रहा है। तो आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर ऑपरेशन टॉर्च को लॉन्च किया गया और अब वो जारी है। फर्जी और अवैध रूप से बसे बांग्लादेशी और रोहिंग्या की पहचान को लेकर लगातार ये अभियान चलाया जा रहा है। यूपी में घुसपैठियों के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक जारी है। ऑपरेशन टॉर्च के तहत अवैध रूप से रह रहे बांग्लादेशियों और रोहिंग्यों की तलाश की जा रही है। फर्जी और अवैध रूप से बसे घुसपैठियों की पड़ताल में पुलिस जुटी है। बदायूं में पुलिस ने बड़े सरकार की दरगाह पर तलाशी अभियान चलाया, जिसके तहत दरगाह में ठहरे लोगों से पूछताछ भी की गई और उनके दस्तावेज की भी पड़ताल की गई। इस दौरान कई ऐसे कमरे मिले जिसमें कोई मौजूद नहीं था, तो कोई झोपड़ी नुमा कमरों में रहने वाले लोग ताले लगाकर भाग निकले। फर्रुखाबाद के ईरानी बस्ती में भी पुलिस अधिकारियों ने 22 परिवारों के दस्तावेज की जांच की। वहां रह रहे परिवारों के पासपोर्ट, राशन कार्ड और आधार कार्ड जैसे दस्तावेजों की जांच की। झांसी में भी पुलिस ने झुग्गी बस्तियों में ऑपरेशन टॉर्च के तहत तलाशी अभियान चलाया। इस दौरान बस्ती में रहने वाले लोगों के आधार कार्ड, वोटर कार्ड जैसे दस्तावेजों की बारीकी से जांच की गई। यूपी के गाजीपुर से आपको एक बड़ी खबर बताते हैं। कोडीन कफ सिरप मामले में अब पहली गिरफ्तारी हो गई है। तो कोडीन कफ सिरप की जो अवैध खेप थी, इससे पहले उसको भी बरामद किया गया था। करोड़ों रुपए के माल को जब्त करके कार्रवाई शुरू की गई थी। अब इसमें नया अपडेट सामने आया है। शुभम के घर से 36 घंटे छापेमारी में बड़े खुलासे मिले हैं। आपको बता दें, कल एजेंसी संचालक सर्वेश वर्मा को गिरफ्तार किया गया है। ये पहली गिरफ्तारी है। इस पूरे मामले में लगातार धरपकड़ जारी है और ऐसे में बड़ा एक्शन लिया गया है। और इस बीच कप सिरप सिंडिकेट का ये जो पूरा का पूरा मास्टरमाइंड कहा जा रहा है, शुभम जायसवाल जिसका नाम है, उसी के खिलाफ में कार्रवाई लगातार जारी है। अब ईडी ने भी इसको तलब किया है। तो आपको बता दें, मेडिकल एजेंसी का संचालक सर्वेश वर्मा वाराणसी के संजय नगर कॉलोनी का रहने वाला है और अब उसे गिरफ्तार किया गया है। आपको एक रिपोर्ट के जरिए जानकारी देते हैं। गाजीपुर में कोडन कफ सिरप के अवैध कारोबार मामले में पहली गिरफ्तारी हुई है। पुलिस ने मेडिकल एजेंसी संचालक सर्वेश वर्मा को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी वाराणसी के कैंट थाना के संजय नगर कॉलोनी का रहने वाला है। उस पर फर्जी एजेंसी के नाम पर 1,52,000 कफ सिरप बेचने का आरोप है। करीब 11.5 करोड़ की कोडेन युक्त कफ सिरप के मामले में 24 नवंबर को 6 फार्मों पर प्राथमिकी दर्ज हुई थी। सर्वांश नामक मेडिकल एजेंसी के संचालक को गिरफ्तार किया गया है, जिसे बीएनएस, एनडीपीएस और कॉस्मेटिक्स एंड ड्रग्स एक्ट की सुसंगत धाराओं के अंतर्गत गिरफ्तार करते हुए न्यायिक अभिरक्षा में भेजा गया है। सर्वाश कोडेन युक्त कफ सिरप के इलीगल स्टोरेज और डिस्ट्रीब्यूशन से जुड़ा हुआ था। लंबे समय से पुलिस इस नेटवर्क की जांच कर रही थी। इससे पहले जांच के दौरान 6 संदिग्ध व्यक्तियों को नोटिस जारी कर पूछताछ की जा चुकी है। वहीं
इस कोरियन कप सिरप का जो मास्टरमाइंड है शुभम जायसवाल, वाराणसी में जानकारी मिली है कि ईडी की टीम ने इसको तलब किया है और भी कई सारे बड़े खुलासे हुए हैं। तो आपको बता दें कि अब शुभम जायसवाल के ऊपर भी शिकंजा कसता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में फरार मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के घर पर ईडी ने 36 घंटे तक छापेमारी की है। इसी के साथ में आपको ये भी बता दें कि ईडी ने 36 घंटे छापेमारी की। इस दौरान ईडी के हाथ में कई सारे अहम दस्तावेज मिले हैं और 15 दिसंबर को पेश होने के लिए शुभम जायसवाल को लखनऊ स्थित ऑफिस में कहा गया है। वाराणसी में कफ सिरप सिंडिकेट के सरगना शुभम जायसवाल पर ईडी ने शिकंजा कसा है। शुभम के घर पर ईडी की टीम ने छापेमारी कर वित्तीय लेन देन से जुड़े दस्तावेजों की जानकारी की है। साथ ही परिजनों से भी पूछताछ की गई। से जो जांच का दायरा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। पिछले 36 घंटे से ईडी की टीम ने शुभम जायसवाल के इस बादशाहबाग कॉलोनी स्थित मकान पर छापेमारी की और एक एक चीज की बिल्कुल पड़ताल की। आप सब देखिए कि बिस्तर से लेकर जो तमाम जो चीजें थी वहां पर उनको खंगाला गया, लाइट्स को जलाया गया। उसके अलावा जो सीसीटीवी कैमरा है, जो तमाम जो दस्तावेज है उनको खंगाला गया और कोशिश ये की जा रही है कि इस सिंडिकेट की जो कड़ियां है उनको जोड़ा जाए। जिस तरीके से वित्तीय जो हेरफेर की गई है उसकी जांच की जाए। कफ सिरप तस्करी सिंडिकेट के मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल को ईडी ने 15 दिसंबर को पेश होने को कहा है। इससे पहले ईडी ने 8 और 12 दिसंबर को भी शुभम जायसवाल को तलब किया था, लेकिन वो पेश नहीं हुआ। तीसरे नोटिस पर पेश नहीं होने पर शुभम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सहारनपुर में भी कोडिन कफ सिरप माफिया पर बड़ी कार्रवाई हुई है। जीआर ट्रेडिंग एंड ऑबर्ट हेल्थ केयर फॉर्म के लाइसेंस को रद्द कर दिया गया है। बिहार में सरकार गठन के बाद से ही एक मैसेज लाउड एंड क्लियर कर दिया। एक बड़ी ड्राइव को शुरू किया है जहां पर अवैध अतिक्रमण को ध्वस्त किया जा रहा है, क्योंकि हरिद्वार के अंदर कुंभ मेला भी लगना है और इसी को लेकर अब से तैयारियां भी शुरू हो गई हैं और जहां भी अतिक्रमण दिखाई दे रहा है उसके खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है। देखिए रिपोर्ट। हरिद्वार में सरकारी जमीनों पर हुए कब्जे को हटाने की प्रक्रिया तेजी से जारी है। श्यामपुर कांगड़ी में 10 बीघा सरकारी जमीन को अतिक्रमण से मुक्त कराया गया। ग्राम समाज की जमीन पर किए गए अवैध अतिक्रमण पर जेसीबी गर्दी, पुलिस बल की मौजूदगी में पीला पंजा चला और पूरी जमीन से अतिक्रमण हटा दिया गया। एक बड़ी कार्रवाई की गई है जिसमें श्यामपुर कांगड़ी में करीबन 10 बीघे से अधिक सरकारी जमीन पर अतिक्रमण किया हुआ था। कुछ स्ट्रक्चर्स थे और अवैध रूप से उस पर खेती आदि का काम कर रहे थे। वो सरकारी जमीन थी, उस पर विधिक कार्रवाई करते हुए आज एसडीएम हरिद्वार की निगरानी में इस अतिक्रमण को हटाया गया है। खटीमा में भी चाकूबाजी में युवक की हत्या मामले में प्रशासन ने बुलडोजर कार्रवाई की। जिस जगह पर दो गुटों के बीच मारपीट और चाकूबाजी हुई थी, वहां पर सड़क किनारे पीडब्ल्यूडी की जमीन पर अतिक्रमण कर दुकान चला रहे लोगों की दर्जनों दुकानों को जेसीबी से ध्वस्त कर कड़ा संदेश देने का काम किया। दरअसल रोडवेज बस अड्डे के पास अराजक तत्व और नशेड़ियों का जमावड़ा होने की लगातार शिकायतें मिल रही थी, जिसके बाद प्रशासन ने ये कार्रवाई की। खबरों में बात कर लेते हैं बढ़ते प्रदूषण की। मैं और श्रुतिका तो मुंबई में मौजूद है। यहाँ पर तो AQI अच्छा है, बेहतर है, पहले खराब था लेकिन अब बहुत बेहतर है। लेकिन अगर राजधानी दिल्ली की बात की जाए तो वहाँ पर AQI बहुत ज्यादा खराब श्रेणी में है। ग्राफ लागू कर दिया गया है। राजधानी दिल्ली में हवा अभी भी दमघोटू है और ऐसे में जो सरकारी आंकड़े हैं वो 400 के पार AQI आज बता रहे हैं। तो वहीं अगर प्राइवेट फर्म्स की बात की जाए तो AQI और ज्यादा बताया जा रहा है और इसीलिए अब ग्रैब 4 लागू कर दिया गया है। तो कल में ही यानी कि बीते दिन में ही ग्रैब 3 लागू किया और उसके बाद में शाम होते होते ग्रैब 4 लागू करने की नौबत आ गई, क्योंकि एयर क्वालिटी इंडेक्स लगातार खराब हो रहा है। एक तो ठंड और ऊपर से पोल्यूशन, दोहरी मार इस वक्त दिल्ली NCR के लोग झेलते हुए देखे जा रहे हैं। दिल्ली की जो ज्योग्राफिकल कंडीशन है उसके हिसाब से ठंड में प्रदूषण बढ़ता है, लेकिन बहुत से और भी कारण हैं जिसकी वजह से इस बार प्रदूषण और ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लगातार तापमान में गिरावट के साथ साथ में लो प्रेशर के साथ साथ में कैसे ये 5 तस्वीरें आप देखिए कि दिल्ली में प्रदूषण बढ़ रहा है, जो शाम 6 बजे बढ़कर 441 हो गया। दिल्ली में AQI 431 और उसके बाद में 441 और उसके बाद में बढ़ता चला गया। तो देखिए दिल्ली की हवा बेहद ही जहरीली हो गई है, जिसमें सांस लेना तक अब मुश्किल हो रहा है। दिल्ली से सटे नोएडा, गुरुग्राम और बहादुरगढ़ में भी वायु प्रदूषण का स्तर खतरनाक स्तर पर पहुंच गया है। तो ऐसे में सेहत के ऊपर, सांसों के ऊपर एक बड़ा संकट दिल्ली वासियों के लिए गहराता हुआ देखा जा रहा है। न केवल दिल्ली वासी बल्कि दिल्ली से सटे हुए जो इलाके हैं, चाहे नोएडा हो, गुरुग्राम हो, गाजियाबाद हो या फिर अन्य जिले हो, वहां पर भी कुछ ऐसे ही हाल है।
साक्षी, एनवा अवार्ड्स की बात करें तो टाइम्स नाउ नवभारत का दबदबा वहां पर नजर आया, डंका बजता हुआ दिखा। और हमारे शो की भी बात करते हैं, क्योंकि हमारे शो को यानी कि फिट इंडिया के सुपरहिट बुलेटिन को बेस्ट ब्रेकफास्ट शो हिंदी के अवार्ड से नवाजा गया है। तो ऐसे में बाकी बहुत से अवार्ड्स टाइम्स नाउ नवभारत की तरफ से जीते गए हैं, जिसमें बेस्ट एंकर कैटेगरी है, बेस्ट शो की कैटेगरी है। यानी कि ये कहा जा सकता है साक्षी कि टाइम्स नाउ नवभारत अपनी धमक बनाए हुए हैं, और इस सब का क्रेडिट जाता है आप सभी को यानी कि व्यूअर्स को। टाइम्स नाउ नवभारत का स्पेशल शो फिट इंडिया इंडिया अवार्ड समारोह में इस शो का नाम हर किसी की जुबान पर था, क्योंकि सेहत को खबर बनाने वाला ये शो सिर्फ सुबह की शुरुआत नहीं बल्कि एक बेहतर जिंदगी की सोच है, और इसी सोच से मिला सम्मान जब इंडिया अवार्ड्स में टाइम्स नाउ नवभारत के शो फिट इंडिया ने सिल्वर कैटेगरी में बेस्ट ब्रेकफास्ट शो का तमगा अपने नाम किया। चाहे शो की एंकर साक्षी मिश्रा और श्रुतिका सिंह की दमदार जोड़ी हो या श्वेता श्रीवास्तव और श्वेता भट्टाचार्य का असरदार प्रेजेंटेशन, नवभारत के इन चेहरों ने सेहत के साथ खबरों को आसान भाषा में समझाया। योग हो, डाइट हो या फिटनेस के छोटे छोटे मंत्र, देश की जनता ने फिट इंडिया शो के साथ हर सुबह खुद को जोड़ा। इसलिए टाइम्स नाउ नवभारत का ये शो बना घर घर की आदत और फिट रहने की प्रेरणा। तो आपने देखा कि फिट इंडिया को अवार्ड मिला, और इसी के साथ में अब खबरों को आगे बढ़ाते हुए अगली खबर का भी रुख कर लेते हैं। बिल्कुल साक्षी, और एनबा अवार्ड्स की अगर बात की जाए तो सवाल पब्लिक का भी दबदबा वहां पर नजर आया है। हमारी एडिटर इन चीफ नाविका कुमार का ये शो है और इसने अपने नाम कुल 3 अवार्ड्स किए हैं। बेस्ट प्राइम टाइम शो में झंडा गाड़ा और साथ साथ में कुल 3 अवार्ड्स अपने नाम की। आपको तस्वीरें दिखाते हैं। Next goes to सवाल पब्लिक का टाइम्स नाउ नवभारत। टीवी न्यूज ने सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड यानी ईएनबी अवार्ड्स में टाइम्स नाउ नवभारत का डंका बजाया है। नवभारत की पहचान और न्यूज इंडस्ट्री का सबसे अनुभवी और सबसे भरोसेमंद चेहरा नविका कुमार को 3 कैटेगरी में गोल्ड अवार्ड मिले हैं। नविका कुमार के शो सवाल पब्लिक का को बेस्ट प्राइम टाइम शो हिंदी का गोल्ड अवार्ड मिला है। नमस्कार दर्शकों, मैं हूं नाविका कुमार और आप जुड़ रहे हैं मेरे साथ सवाल पब्लिक का शो पर। नविका कुमार का शो सवाल पब्लिक का सख्त सवाल पुख्ता सच के लिए दर्शकों के बीच लोकप्रिय है। इंडिया अवार्ड्स की ज्यूरी ने इस पर मुहर लगाई। चैनल ऑफ द ईयर फॉर फैक्ट चेकिंग का गोल्ड अवार्ड भी टाइम्स ग्रुप की एडिटर इन चीफ नविका कुमार के शो सवाल पब्लिक का के नाम रहा। इसके अलावा बेस्ट शो आइडेंटिटी हिंदी का गोल्ड अवार्ड भी नविका कुमार के सवाल पब्लिक का को ही मिला। फुटबॉल के दिग्गज खिलाड़ी लियोनेल मेसी भारत के 3 दिवसीय दौरे पर आए हुए हैं और ऐसे में वो कोलकाता पहुंचे थे।